हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू शॉर्ट वीडियो। और आज मैं आ रखा था अपने दोस्त के साथ यहाँ मोमोज खाने के लिए। और ये देखिए, ये फ़ोन पे लगा हुआ है और ये रहा यहाँ का नज़ारा। और ये आ चुके हैं हमारे मोमोज। तो भाई शुरू करें बिना किसी वक्त के। और ये लेंगे बाइट फर्स्ट बाइट। अरे ये नहीं वीडियो देखी ना वो तो डाली का चुस्सा। और उसके बाद मंगाए हमने फ्राई मोमोज। उसके ऊपर से चाट मसाला टाइप का कुछ डाल रखा था उन्होंने। ये वाले फ्राइड मोमोज तो एकदम यार क्रंची टाइप के थे और एकदम औसम। पर ये खा रहा है नमूना सॉस के साथ। और उधर की तरफ थे हमारे पास मस्त कलर की रेड वाली चटनी जो थी एकदम गजब।